एक स्टूडेंट को हमने काफ़ी समय पहले एसएसडी लगा कर दी थी और उसका प्रॉब्लम था कि अब वो चल नहीं रहा है। तो हमने अभी अभी जस्ट बैटरी निकाला पहले और कीबोर्ड निकाला। ये अंदर से पूरा खोलना पड़ता है। खोलने के बाद यहाँ पर देखेंगे एसएसडी है। अब इसमें डेट पड़ी हुई है भाई कि 2024 का है। इतना पुराना एसएसडी भला कैसे रिपेयर होगा? मतलब कहने का सीधी सी बात है कि भाई डेट 1 साल तक की होती है, तो 1 साल निकल गया ना, तो आप कुछ नहीं कर सकते भाई, है ना। ऐसे में तो ऐसे में अब फिर भी उसका रिक्वेस्ट है कि सर चालू कर दीजिए किस तरह से। तो हमारे पास उसके लिए एक जुगाड़ है, हम उसको जुगाड़ बना के देंगे, है ना। ऐसा हार्ड डिस्क लगा के चालू करके दे देंगे।